हेलो एंड वेलकम टू द हिंदू करंट अफेयर्स शो एंड आई एम कुश पांडे. आपका स्वागत है हमारे खास शो में जो फोकस करता है ऑन ऑल द करंट अफेयर्स फ्रॉम द लीडिंग डेली दैट इज द हिंदू. बिफोर स्टार्टिंग दिस पर्टिकुलर वीडियो वीव डन सर्टन चेंजेस. जो खबरें होंगी आपकी शनिवार रविवार की, ऑल द हेडलाइंस फ्रॉम सैटरडे एंड संडे वुड बी डिस्कस्ड इन अ सेपरेट वीडियो. इस वीडियो के बाद आपको आज शाम से पहले मिल जाएगा द डिस्कशन ऑफ द हिंदू न्यूज़पेपर ऑफ द सैटरडे एंड संडे. सो आई अगेन रिक्वेस्ट इन दिस पर्टिकुलर शो विल ओनली फोकस on the 21st of August headlines, and it's a promise from our side, not from my side, that we'll provide you the all the details from the 19th and 20th August headlines from the Hindu by evening. Usko bhi hum alag se provide karein taki us par bhi hum proper time de paye. The problem that we were facing while including all those headlines in this show was that the show was becoming was extending for more than an hour. To usko humne kya kiya hai, we will use that particular headlines in a separate video and that will be provided before evening today. So boys and girls, family members, aapka swagat hai hamare khas show mein jo focus karta hai on all the current affairs from the paper that is the Hindu. Before starting the video, kai log aise honge jo ki naye aaye honge, kai log aise honge jo kai din baad aaye honge. Let me just give you the ground rules again. Three things. Number one, we focus on the current affairs. Number two, discussion in detail from the paper. And number three, we have the static Hindu shorts from the paper directly. To ये तीन चीजों को फोकस करिएगा. एंड शुरू करते हैं हमारी चर्चा आज की विद द हिंदू करंट अफेयर्स गाइस. एंड शुरू करने से पहले लेट अस शो यू द हीरो ऑफ द डे, आर फर्स्ट इमेज ऑन द स्क्रीन. और ये रही आपके सामने द फर्स्ट इमेज गाइस. मेरे को ले आया जाए. वेल, एनी आइडिया ये कौन है? Who is he? Any idea about this famous Indian? ये एक ऐसे famous Indian है जिनके बारे में सबको पता होना चाहिए. Well, his name is, he is none than Manjul Bhargav. He had won the Fields Medal, a medal in maths only given to a genius, to maths genius below the age of 40, and he is our hero of the day. If you want to be smart, if you want to be intelligent, be like this guy. This guy may not be the richest, Indian in the world, but he is the smartest Indian in the world according to me. His name is Manjul Bhargav. So a big salute to this great mathematician from India. He is, hum keh sakte hain ki he is in the line of great mathematicians like Ramanujam. So basically he is Mr. Manjul Bhargav. Inke baare mein bilkul google kar lena. His story is an inspirational one. चलिए वापस आते हैं स्क्रीन पे गाइस. एंड अब शुरू करते हैं हमारी चर्चा आज की. और पहली हेडलाइन से पहले अब आपको दिखा दें हम अपने पेपर पे द न्यूज मेकर्स ऑफ द डे. यहां पर जो पहला न्यूज मेकर है, ही इज नाउ अ फेमस पर्सन, ही इज अ फेमस फेस. If I use the word, he is an infamous face. Unka naam hai Justice Karnan. Ji bilkul. Karnan to file petition in Calcutta High Court on his appeal for parole. Now, I'll again repeat guys, ye exam mein nahi aayega. Aage badhte hain. Modi, Shah to meet BJP chief ministers today for stock taking. I'll again repeat, no matter kai log yahan par namo bhakt honge, kai log anti bhakt honge, par ye fir se exam mein nahi aayega. Let's come to the third part. It's a good news from the cricket. From the world of cricket, Dhawan spinners help India crush Sri Lanka in the first ODI. I'll again repeat guys, yahan par bhi sawal nahi aayega. Aur baatein hamare fourth news breakup pe guys. Jerry Lewis, legendary actor, comedian and director, has passed away at the age of 91. Yahan par sawal aa sakta hai ki Jerry Lewis was a famous. He was a famous actor, comedian and director. He passed away at the age of 91. So, in par hi sawal yahan par aa sakta hai. That is the fourth newsmaker. So, ek baar zoom out kar de aur dikha de aapko. In the four newsmakers, only the fourth newsmaker is important. That is Jerry Lewis. Unke alawa yahan par kisi aur se sawal nahi ban sakta hai. I hope this headline, this particular newsmakers are pretty clear. We were on page number one. Chali, ab wapas aate hain. Let's come back to the screen, guys. And now let's focus on the first headline. The first headline से पहले एक बार आपको दिखा दें कि वो पेज नंबर्स कौन कौन से हैं. और ये रहे आपके सामने, मतलब हेडलाइन नहीं देखना है, 1+5 देखना है, क्या बात है. The page numbers are 2, 3, 5, 7, 12, 13, 14, and 18. Out of which, on page number 5, we have 2 headlines. On page number 13, we have 2 headlines. And on page number 18, we have 3 headlines. तो दो सुर्खियां हैं 5 नंबर पे, दो सुर्खियां हैं आपके 13 पेज पर, और 18 पेज पर भी यहां पर 3 सुर्खियां हैं. तो ये सारी चीज़ें एक बार आप नोट कर लो. समवन कुड टाइप इन द कमेंट सेक्शन कि ये पेज नंबर्स कौन कौन से हैं, 2, 3, 5, 7, 12, 13, 14, 18. तो भाई जाहिर सी बात है, अब हम कहां जाएंगे, विल गो टू पेज नंबर 2.
अच्छी बात है, खास ऐसी बात है, पहले आगे ठीक। लेट्स गो टू पेज नंबर टू गाइस। एंड उससे पहले आपको दिखा दें द इमेज, द फर्स्ट इमेज ऑफ द हेडलाइन ऑन पेज नंबर टू, और ये रही आपके सामने द इमेज। यस, नाउ दिस इमेज गाइस इज ऑफ अ मेट्रो, एंड इफ आई एम करेक्ट यू कैन सी ऑन द साइड, ऑन द साइड ऑफ द इमेज अ फोटो ऑफ अखिलेश यादव सर। बेसिकली दिस पर्टिकुलर इमेज इज ऑफ उत्तर प्रदेश, एंड इन पर्टिकुलर इट इज ऑफ द सिटी ऑफ लखनऊ। वी ऑल नो लखनऊ मेट्रो वॉज इन प्रोसेस, लखनऊ मेट्रो का काम पूरा हो चुका है, एंड कुछ ही दिनों के अंदर इट विल स्टार्ट वर्किंग फ्रॉम चारबाग टू ट्रांसपोर्ट नगर। पर सवाल यहाँ पर ये नहीं है, द बिगर क्वेश्चन इज अबाउट मेट्रोज, अबाउट द मेट्रो पॉलिसी। तो एक बार वापस स्क्रीन पे आ जाएं गाइस, और हम आ चुके हैं पेज नंबर टू पर। तो एक बार स्क्रीन पर दिखा दें, वी आर ऑन द नॉर्थ पेज, दैट इज पेज नंबर टू। आई अगेन रिक्वेस्ट गाइस, दिस इज द न्यू दिल्ली एडिशन। आपके पास हो सकता है कोई और पेज डिफरेंट हो, क्योंकि आपका एडिशन डिफरेंट हो सकता है, बट दिस एडिशन इज द न्यू दिल्ली एडिशन एंड इट इज ऑन पेज नंबर टू। तो एक बार स्क्रीन पे आपको दिखा दें, लखनऊ मेट्रो गेट्स सेफ्टी क्लियरेंस। द हेडलाइन दैट वी डिस्कस विल बी लखनऊ मेट्रो गेट्स सेफ्टी क्लियरेंस। नाउ दिस पर्टिकुलर क्लियरेंस वॉज गिवन बाय द गवर्नमेंट, एंड दिस क्लियरेंस लीड्स टू नाउ द फुल्ली फंक्शनिंग ऑफ लखनऊ मेट्रो, जो कि एक बड़ी खबर आ रही है फ्रॉम नॉर्दर्न इंडिया। सो पहली खबर याद रखिएगा, लखनऊ मेट्रो गेट्स सेफ्टी क्लियरेंस बाय द गवर्नमेंट, एंड यहाँ पर जिसने उसको सेफ्टी क्लियरेंस दिया उसका नाम है कमिश्नर फॉर मेट्रो रेल सेफ्टी और CMRS। तो पहली चीज़ याद रखिएगा, फॉर एनी मेट्रो टू वर्क टू ऑपरेशन इन द टू ऑपरेशन फुली इट हैज़ टू हैव अ सेफ्टी क्लियरेंस फ्रॉम दिस पर्टिकुलर बॉडी, दैट इज CMRS, दैट इज कमिश्नर फॉर मेट्रो रेल सेफ्टी। तो उन्होंने इसको यहाँ पर दे दिया है, नंबर वन। नंबर टू, अगर हम यहाँ बात करें कि अपार्ट फ्रॉम लखनऊ, जूम करना पड़ेगा, अपार्ट फ्रॉम लखनऊ अहमदाबाद हैदराबाद नागपुर में भी बहुत जल्द मेट्रो आने वाला है। सो नॉट ओनली लखनऊ इज स्टार्टिंग, बट वी आर विल सून सी सिटीज लाइक अहमदाबाद हैदराबाद एंड नागपुर हैविंग द मेट्रो एज वेल, जो कि एक बड़ी खबर है। यहाँ पर एक और चीज ध्यान दीजिएगा कि अपार्ट फ्रॉम लखनऊ देर आर 8 सिटीज इन विच मेट्रोज आर रनिंग। फॉर एग्जाम्पल, वी हैव अ मेट्रो इन दिल्ली, we have a metro in Kolkata, in Bengaluru, in Chennai, in Jaipur, in Kochi, in Mumbai Metro Line 1 and Mumbai Monorail and Gurugram. So overall we have 8 cities in which we have the metros guys. To agar sawal banta hai ki as of now how many cities have the metro, well the answer would be 8, par agar ye sawal aayega aap se 2 mahine baad then the answer would be 9, because Lucknow will soon join and I am the most happiest because it is in my hometown. To achhi baat hai ki Lucknow mein bhi metro shuru ho rahi hai. To yahan par aap ek baar dekh lijiye ki in terms of metro cities, in terms of cities having a metro, Lucknow is next in line, and then we have Hyderabad, Nagpur, and Ahmedabad will join soon. As of now, there are 8 cities in which metros are running. Yahan par ek aur cheez yaad rakhiyega, a pretty damn important thing, guys. There is a new metro policy which mandates compulsory प्राइवेट इन्वेस्टमेंट। अभी दो दिन पहले हमने चर्चा की थी कि एक नई मेट्रो नीति लागू की गई है, जिसमें कि कहा गया है कि कमर्शियल या प्राइवेट निवेश होना ज़रूरी है, चाहे वो मॉडल ट्रिपल पी का हो, चाहे जॉइंट का हो, या सेंटर या स्टेट का हो, द प्राइवेट इन्वेस्टमेंट शुड टेक प्लेस इन द मेट्रो, जो कि यहाँ पर सवाल है। अब मेरा आपसे क्वेश्चन है, पहले सुनिएगा ध्यान से, माई क्वेश्चन इज शुड एवरी सिटी हैव अ मेट्रो or not? My question is, should every city have a metro or not? आपको आंसर करना है yes या फिर no में। तब मैं बताऊंगा आपको कि कितने लोग सही सोचते हैं और कितने लोग गलत। तो मेरा सवाल सिंपल सा है कि should every city have a metro? Yes or no? That is my question। तब तक हम दिखा दें आपको हमारा हिंदू एंड स्टैटिक शॉर्ट्स, और ये रहा आपके सामने खटाक। लखनऊ मेट्रो सेफ्टी क्लियरेंस हैज बीन गिवन बाय द कमिश्नर फॉर मेट्रो रेल सेफ्टी, दैट इज CMRS। In terms of the history, India's first metro was started in 1984. In terms of the current manner, the metro runs in 8 cities, Delhi, Bengaluru, Kolkata, Chennai, Jaipur, Kochi, Mumbai Metro Line 1, Mumbai Monorail and Gurugram. New metro policy mandates private investment, जो कि यहाँ पर लिखा हुआ है। तो यहाँ पर लोग कह रहे हैं कि भाई कई लोग कह रहे हैं कि ज़रूरी है, तो मैं चाहूँगा स्क्रीन पर एक बार दिखा दें जो कि यहाँ लिखा हुआ है गाइस कि ओके एक बार दिखा दें स्क्रीन पे, मैं आपको दिखा दूं ताकि आपको आंसर मिल जाएगा। अकॉर्डिंग टू द एक्सपर्ट्स, ये रहा आपके सामने,
While it has advantages of carrying around 40,000 to 80,000 passengers per hour, but it cost for a humongous sum. Because देख सकते हैं आप कि per kilometer there is a cost of rupees 200 crore मतलब बनाने के लिए. So the construction cost 200 crore per kilometer to 500 crore per kilometer. So if it is required only then a metro should be built. अगर उस शहर में पैसेंजर ट्रैफिक कम है वहाँ पर मेट्रो ना बनाया जाए. तो देखिए स्क्रीन पे आप देख भी सकते हैं कि अकॉर्डिंग टू द एक्सपर्ट्स इट कॉस्ट अ बॉम्ब इन टर्म्स ऑफ कंस्ट्रक्शन, टर्म्स ऑफ इन्वेस्टमेंट. इफ इट इज़ रिक्वायर्ड, इफ इट इज़, एंड वापस स्क्रीन पे आ जाए, इफ़ आई यूज़ द वर्ड कॉस्ट इफेक्टिव मतलब मुनाफा होगा, ज़रूरत है तभी हो. सिर्फ कहने के लिए नहीं कि भाई लखनऊ मेट्रो आ गया तो कानपुर भी कहेगा हमें मेट्रो दो, बिल्कुल ऐसा नहीं होना चाहिए. इट डिपेंड्स अपॉन द पैसेंजर ट्रैफिक, अगर ज़रूरी है तो करो, नहीं है तो डू नॉट कंस्ट्रक्ट अ मेट्रो. चलिए आते हैं वापस स्क्रीन पे, एंड नाउ लेट्स शो यू आर सेकेंड इमेज गाइज. एंड ये रही आपके सामने द सेकेंड इमेज ऑफ आर सेकेंड हेडलाइन, ये रही आपके सामने. नाउ दिस पर्टिकुलर इमेज, आई अगेन रिपीट गाइज, दिस इमेज, दिस हेडलाइन इज ऑन पेज नंबर 3. तो हम सब आ जाएंगे पेज नंबर 3 पर. वेल दिस इमेज डिपिक्स क्रिकेट स्टेडियम, ये एक क्रिकेट स्टेडियम को यहाँ पर दिखाता है. और सवाल बनेगा यहाँ पर कि ये क्यों दिखाया हमने यहाँ पर. एक तो सब जानते हैं कि इंडिया हैज़ वन इट्स फर्स्ट ODI विद श्रीलंका, बट ये जो स्टेडियम है मैं इसकी बात नहीं कर रहा, पर मैं स्टेडियम की बात कर रहा हूँ एक नया. वापस स्क्रीन पर आ जाए, देर इज़ अ न्यू वर्ल्ड क्लास क्रिकेट स्टेडियम गोइंग टू बी कंस्ट्रक्टेड इन द स्टेट ऑफ त्रिपुरा. त्रिपुरा राज्य में बनने वाला है एक वर्ल्ड क्लास क्रिकेट स्टेडियम जिसका फाउंडेशन ले किया बाय द चीफ मिनिस्टर ऑफ त्रिपुरा मिस्टर माणिक सरकार. तो स्क्रीन पे आपको दिखा दे गाइज द हेडलाइन, ये रहे आपके सामने हेडलाइन, स्टोन लेड फॉर वर्ल्ड क्लास क्रिकेट स्टेडियम इन त्रिपुरा. ये हमारी यहाँ पर हेडलाइन है. द कंस्ट्रक्शन कॉस्ट वुड बी 200 crores एंड इट वुड बी कंस्ट्रक्टेड इन अगरतला. तो देखिए पहले ही हेडलाइन में आपको समझ में आ गया कि हम यहाँ पर क्या कह रहे थे. नंबर वन, अ क्रिकेट स्टेडियम वुड बी कंस्ट्रक्टेड, वुड बी सेटअप कहाँ पर, इन त्रिपुरा. द कॉस्ट ऑफ दिस पर्टिकुलर स्टेडियम इज रुपीज 200 crores. नंबर टू. नंबर थ्री, इट इज़ इन अगरतला. नंबर फोर, इट वॉज लेड डाउन बाय द चीफ मिनिस्टर ऑफ अगरतला, दैट इज मिस्टर माणिक सरकार. उन्होंने ही लेड डाउन दिस पर्टिकुलर स्टेडियम, दैट इज दिस पर्टिकुलर स्टोन, दैट इज द स्टेडियम ऑफ अगरतला, दैट विल बी कंस्ट्रक्टेड इन अगरतला इन द एरिया ऑफ नरसिंहगढ़. तो भाई इसी पर्टिकुलर हेडलाइन से आपको यहाँ पर चार चीज़ें क्लियर हो गई. वापस स्क्रीन पे आ जाएं. फोर थिंग्स. नंबर वन, अ क्रिकेट स्टेडियम विल बी कंस्ट्रक्टेड इन त्रिपुरा. नंबर टू, कहाँ पर, इन अगरतला, इन त्रिपुरा दैट इज. नंबर थ्री, व्हाट इज़ द कॉस्ट, दैट इज 200 crores. एंड नंबर फोर, हु लेड द फाउंडेशन स्टोन, द आंसर इज माणिक सरकार साहब, हु इज़ CM ऑफ त्रिपुरा. वापस स्क्रीन पे आ चुके हैं हम. अब आपको दिखा दें हम नॉट ओनली द करंट पार्ट ऑफ दिस हेडलाइन बट ऑल्सो द स्टैटिक डिटेल्स ऑफ द स्टेट ऑफ त्रिपुरा. ये रहा आपके सामने दैट पर्टिकुलर थिंग. त्रिपुरा चीफ मिनिस्टर माणिक सरकार इनॉग्रेटेड द फाउंडेशन स्टोन ऑफ द क्रिकेट स्टेडियम इन अगरतला. द कॉस्ट इज 200 crores. अगर यहाँ बात करें हम त्रिपुरा की तो आप स्क्रीन पर देख भी पा रहे होंगे कि त्रिपुरा का जो कैपिटल है वो है अगरतला, जो इस समय वर्तमान में जो जो CM है उनका नाम माणिक सरकार है. सिमिलरली अगर बात करें इन टर्म्स ऑफ गवर्नर की तो उनका नाम है T. Roy या फिर तथागता रॉय. एंड जो फेमस डांस वहाँ का है वो है गाइज, दैट इज़ गोरिया डांस. तो ये सारे सवाल एग्जाम में बिल्कुल आ सकते हैं, तो इनको एक बार आप याद रखिएगा, इनका एक बार आप ख्याल बिल्कुल यहाँ पर रख लीजिएगा. चलिए तो वापस आते हैं गाइज, लेट्स कम बैक टू द स्क्रीन एंड लेट्स शो यू द सेकेंड इमेज ऑफ द ऑन द स्क्रीन. ये रही आपके सामने द सेकेंड इमेज. Now this is a school and this school is a daffodil English school. Now this school is in Bangalore. The reason why I have used this particular image is because, वापस स्क्रीन पे आ जाए, because all the schools that are under the CBSC in Bangalore, सुनिएगा ध्यान से guys, and मैं चाहूँगा उससे पहले आप सब आ जाएँ next page पर, and one second, and that page guys is one minute, is one second. That page is on page number 5, okay? That is on page number 5, okay? So the reason why this particular school is depicted is because
all the CBSC schools in Bengaluru have been issued a notification. उन्हें एक सूची, एक notification जारी किया गया है, जिसके तहत कहा गया है, they should provide help, they should provide information about blue whale game. According to CBSC, they are concerned about this big challenge, that is the blue whale game. तो वो चाहते हैं कि इस गेम के बारे में जानकारी होनी चाहिए to every children, and if any children, any student is facing a problem similar to a blue whale problem, उसे help किया जाए ताकि ऐसा कोई भी हादसा ना हो पाए which leads because of this particular blue whale game. तो स्क्रीन पे आपको दिखा दें guys, we are on the south page, it is page number 5 first of all. Second of all, the headline is Bengaluru schools issue advisories on the blue whale challenge or the blue whale game, जो कि यहाँ स्क्रीन पर आप देख सकते हैं. वापस आ जाएं guys, एक रिक्वेस्ट है आप सबसे, वी ऑल आर अडल्ट्स. मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आप सब जो हमारा शो देख रहे हैं वो अडल्ट्स हैं, नंबर वन. एंड नंबर टू, आपके छोटे भाई होंगे, बहनें होंगी, यू वुड हैव पेरेंट्स एंड यू स्टिल आर वेरी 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 स्केप्टिकल अबाउट डिफरेंट थिंग्स. तो यार, डिप्रेशन हो, कुछ भी हो, ये गेम मत खेलना. इट्स अ रिक्वेस्ट फ्रॉम माई साइड, अगर आप हम पे ट्रस्ट करते हैं, नंबर वन. एंड नंबर टू, कोई दिक्कत हो, यू कैन ऑलवेज मेल अस एंड वील ट्राई टू रिप्लाई. वी हैव अ स्पेशल क्लास, वी हैव स्पेशल क्लास एवरी ऑल्टरनेट डे, दैट इज नाइट क्लासेज. वहाँ पर कोई दिक्कत है बिल्कुल बताओ, पर ऐसा कोई काम मत करो जो कि आपको नेगेटिव, डिप्रेसिंग या फिर कोई ऐसा करने को उतारू कर दे जो कि आपके रियल सेल्फ में नहीं है. सो इट्स अ रिक्वेस्ट, डू नॉट ट्राई एंड स्प्रेड अवेयरनेस अबाउट हाउ टू स्टॉप द ब्लू व्हेल चैलेंज. अब स्क्रीन पे आपको दिखा दें गाइस, द हिंदू एंड द स्टैटिक शॉट्स, और ये रहा आपके सामने द हिंदू एंड द स्टैटिक शॉट्स गाइस. Bengaluru schools and especially the CBSE schools in Bengaluru have issued a notification to parents asking them monitor their child's internet usage, number one, and number two, if there is any problem, then offering them support of school counselors. This is done with regards to the blue whale challenge, जो कि यहाँ पर एक important part भी है, that is again important part. आदित्य द्विवेदी, request कर रहा हूँ मैं, यार literally बोल रहा हूँ मैं, it's a warning. Game कहाँ मिले, कैसे मिलेगा, ये मत करो. याद रखो, दिस गेम इज़ नॉट अ गुड थिंग फॉर एवरी वन और एनी वन. ओके, सो मैं आप सबसे चाहूँगा, प्रॉमिस, यू प्रॉमिस मी कि आप में से कोई भी इस गेम को नहीं खेलेगा एंड यू विल स्प्रेड अवेयरनेस कि इस गेम को कोई भी ना खेले. सो प्रॉमिस मी एवरी वन हु इज़ वॉचिंग अ वीडियो. चलिए अब आपको दिखा दें नेक्स्ट स्लाइड पर, जहाँ पर आप जान पाओगे, वी हैव डिस्कस दैट पर्टिकुलर स्लाइड, बट स्टिल दैट स्लाइड फोकसेज ऑन द स्टैटिक डिटेल्स ऑफ द ब्लू व्हेल चैलेंज, और ये रहा आपके सामने द स्टैटिक डिटेल्स गाइस. In terms of this particular game, आप देख सकते हैं, this is a game which is based on 50 days. It consists of 50 tasks, number one. Number two, it was started in 2013. The first suicide was done in 2015. Now, it consists of around 50 tasks, number three. 22-year-old Russian Philip Buldelkin is the man behind this particular Blue Whale Challenge. And it consists of watching horror movies to inflicting self wounds. ये भी यहाँ पर होता है. और जो last task होता है, that is suicide. तो भाई ये है आपका, दैट इज व्हाट इज द ब्लू व्हेल चैलेंज. वापस स्क्रीन पे आ जाए. थैंक यू सो मच गाइस, आप सबने यहां पर लिखा, थैंक यू सो मच फ्रॉम द बॉटम ऑफ माई हार्ट कि आप सब यहां पर मेरे साथ मौजूद हैं विथ दिस पर्टिकुलर मोटिव कि इस गेम को खत्म करना है. अब दिखाते हैं हम आपको आर नेक्स्ट इमेज गाइस, एंड ये रही आपके सामने आर नेक्स्ट इमेज. दिस इमेज इज ऑफ अ स्लीपिंग और रिक्लाइनिंग बुद्धा. इस इमेज को हम मैंशन कर रहे हैं यहाँ पर, एंड अगैन दिस हेडलाइन इज ऑन पेज नंबर 5. दिस हेडलाइन इज ऑन पेज नंबर 5 गाइस. दिस इमेज इज ऑफ अ स्टूपा. वापस स्क्रीन पर आ जाए. नाउ सच अ सिमिलर स्टूपा, सच अ सिमिलर सिमिलर स्टैचू वुड बी कंस्ट्रक्टेड इन आंध्र प्रदेश. इमेज दिखा दे फिर से स्क्रीन पर. हूबहू जो इमेज आपको स्क्रीन पे दिख रही है, ऐसी इमेज का एक स्टूपा बनेगा, एक स्टैचू बनेगा आंध्र प्रदेश के अंदर, एंड इट विल बी कंस्ट्रक्टेड इन अ विलेज इन एन एरिया कॉल्ड एज घंटासला. द एरियाज नेम इज घंटासला. इन दैट पर्टिकुलर घंटासला दिस पर्टिकुलर स्टैचू विल बी सेटअप. वापस स्क्रीन पर आ जाए. द रीज़न वाई इट विल बी सेटअप इज सो दैट more and more people visit Ghantasala as a Buddhist tourist spot. तो यहाँ पर दो चीज़ें याद करिएगा. नंबर वन कि बुद्धा स्टैचू, अ टू टीयर बुद्धा स्टैचू इन द फॉर्म, इन अ स्लीपिंग फॉर्म, इन अ रिक्लाइंड फॉर्म, विल बी कंस्ट्रक्टेड इन आंध्र प्रदेश. आंध्र प्रदेश में कहाँ पर? इन द विलेज ऑफ घंटासला. नंबर टू,
Number three, the cost would be around 1.5 crores. And number four, this particular, दिखा दे स्क्रीन पर फिर से इमेज को, this particular image, उस इमेज को दिखा दे फिर से स्क्रीन पर, that particular image is of महापरिनिर्वाण. If I am using the correct word, that is basically depicting this particular thing, that is महापरिनिर्वाण. So in a महापरिनिर्वाण state, the statue will be constructed in Andhra Pradesh, in the village of Ghantasala. तो एक बार स्क्रीन पे आपको दिखा दे फिर से हेडलाइन, Ghantasala to get 70 feet put the statue. The cost of this particular project is rupees 1.5 crore, number two. Number three, it will be constructed in Ghantasala village to become a major Buddhist tourist spot in the in particular state. और यहाँ पर जो उस जो ये position आप देख रहे हो बुद्धा की, this position guys is महापरिनिर्वाण. ये यहाँ पर एक position है जो कि screen पर भी आपको दिख रहा होगा, that is point number three. Point number four अगर हम बात करें तो this particular statue would be 100 feet wide and 70 feet high and it would be in a state in a posture of महापरिनिर्वाण. हम discuss करेंगे कि महापरिनिर्वाण क्या है, पर यहाँ तक पहले एक बार आप देख लीजिएगा, that is again pretty pretty damn important. तो वापस स्क्रीन पर आ जाएगा guys, याद रखिएगा, a Buddha statue, a two tier, दो तल्ले का बनेगा बुद्धा स्टैचू, कहाँ पर, इन द स्टेट ऑफ आंध्र प्रदेश, नंबर टू. नंबर थ्री, क्या नाम है उस विलेज का, उसका नाम क्या है, उसका नाम है घंटासला, नंबर थ्री. नंबर फोर, द कॉस्ट इज 1.5 करोड़. नंबर फाइव, इट वुड बी 70 फीट इन टर्म्स ऑफ हाइट एंड 100 फीट इन टर्म्स ऑफ विथ. नंबर फोर, नंबर फाइव, किस पर्टिकुलर पोस्चर में होगा, इट वुड बी इन द पोस्चर ऑफ महापरिनिर्वाण. अब सवाल उठेगा कि वॉट इज महापरिनिर्वाण और वॉट इज परिनिर्वाण. Well, according to Buddhist culture, the Parinirvana is a state after which you will not be reborn. Parinirvana एक ऐसी अवस्था है जिस अवस्था के बाद आपको मोक्ष की प्राप्ति होगी और आप फिर से पृथ्वी पर जन्म नहीं लेंगे. So, the complete मोक्ष of life, the complete Nirvana of life, and there is no rebirth after this particular birth is called as Parinirvana or Mahaparinirvana, जो कि यहाँ पर आप समझ रहे होंगे. तो वो आपको स्क्रीन पर दिखा दें गाइज, द स्टैटिक एंड द हिंदू शॉर्ट्स, वहाँ पर हमने बताया भी हुआ है आपको कि महापरिनिर्वाण क्या होता है. नाउ घंटासला इज अ विलेज इन आंध्र प्रदेश, जहाँ पर देर इज अ प्रोजेक्ट ऑफ 1.5 करोड़ रुपीज़ का. इट विल डेवलप इट इन टू अ मेजर टूरिस्ट स्पॉट फॉर बुद्धिज्म. इन द न्यू फैसिलिटी महापरिनिर्वाण स्टैचू ऑफ बुद्धा वुड बी सेटअप. It would be a two-story structure in Buddhist architecture. The width would be 100 feet and the height would be 70 feet. The posture would be Mahaparinirvana. Mahaparinirvana is a term meaning great complete nirvana या फिर मोक्ष की प्राप्ति. ये वर्ड कई बार लोगों ने यूज़ किया मजाक में, पर इस स्टेट के बाद आपको मोक्ष की प्राप्ति होगी. मोहित जी, ये पेज नंबर 5 पर है. इट रिफर्स टू द अल्टीमेट स्टेट ऑफ निर्वाणा एंटर्ड बाय बुद्धा, बट इट कैन ऑल्सो रिफर टू दैट सेम स्टेट रीच ड्यूरिंग सच अ बीइंग फिजिकल लाइफ टाइम आफ्टर विच देर इज नो रीबर्थ. तो वापस स्क्रीन पर आ जाएगा गाइस. आई होप दिस हेडलाइन इज नाउ क्रिस्टल क्लियर टू एवरीवन. अगर क्लियर हो गया है लिख दीजिए येस सर, इट इज सुपर से भी ऊपर, ताकि हम आगे बढ़ पाएं टू आर नेक्स्ट सेक्शन गाइज. सो लेट्स प्रोसीड नाउ टू आर नेक्स्ट इमेज. लेट्स शो यू द नेक्स्ट इमेज गाइज. सूर्य प्रताप एग्जाम में कितना डिटेल में आएगा, ये आप परेशान ना हो, जो बता रहे हैं वो यार लिख लो, बिकॉज दैट इज द मोस्ट, दैट इज द मैक्सिमम एक्सप्लेनेशन. इतना पढ़ लोगे, आपको कुछ और पढ़ने जरूरत नहीं है. ये हमारा यहाँ पर मकसद है. नाउ वी हैव दिस इमेज. एनी आइडिया वॉट इज द नेम ऑफ दिस टैंक. किसी को आइडिया है कि इस टैंक का यहाँ पर नाम क्या है, वॉट इज द नेम ऑफ दिस पर्टिकुलर टैंक. इन द मीन टाइम एवरी वन शुड शिफ्ट टू पेज नंबर 7. सो माई क्वेश्चन टू ऑल ऑफ यू इज, वॉट इज द नेम ऑफ दिस पर्टिकुलर टैंक, दैट इज माई क्वेश्चन. एंड एक बार आपको हिंट दे देता हूँ मैं. वेल, दिस टैंक इज एन इंडियन टैंक. ये बेसिकली इंडिया में यूज हो रहा है काफ़ी टाइम से, एंड इट पार्टिसिपेटेड इन द टैंक बायथलन. वाह क्या बात है, सल्यूट एवरी वन. आंसर आपका आ गया, आंसर इज, इट इज द T90 टैंक.
तो ये खबर है हमारी ऑन पेज नंबर 7, इट इज द नेशन पेज गाइज। खबर कहां पर है भाई? इन ऑन पेज नंबर 7। आई अगेन रिपीट गाइज, दिस इज द न्यू दिल्ली एडिशन। हो सकता है आपके में खबर किसी और पेज पर हो, सो इट्स अ रिक्वेस्ट, एवरीवन शुड एटलीस्ट परचेज और अक्वायर द हिंदू पीडीएफ ऑनलाइन। सो द हिंदू पीडीएफ ऑनलाइन तो होगा यार, एंड दैट पीडीएफ शुड बी ऑफ न्यू दिल्ली एडिशन। तो स्क्रीन पे आपको दिखा दें हेडलाइन गाइज, T90 बैटल टैंक्स टू गेट एन अपग्रेड। द T90 बैटल टैंक्स में अब आपका अपग्रेड होगा। सबसे पहला अपग्रेड यहां पर जो होगा दैट वुड बी ऑन द इनवार मिसाइल सिस्टम। दैट इज द न्यू अपग्रेड गाइज। देर इज अ मिसाइल, देर इज अ मिसाइल सिस्टम इन T90, उसका नाम है इनवार। इनवार का मुझे फुल फॉर्म नहीं मिला, उसको एक बार भाई देख लेना, इसको पढ़ा चुके नहीं है लकी मिश्रा, एक बार सुन तो लो पूरी खबर, थोड़ा पेशेंस रखो, पेशेंस पेशेंस, ओके। सो यहाँ पर जो खबर वो ये है कि T90 टैंक विल हैव एन अपग्रेड। द अपग्रेड विल बी इन द इनवार मिसाइल। अब इनवार का फुल फॉर्म मुझे नहीं मिला भाई, गूगल बाबा को गूगल कर लेना ताकि आप पढ़ पाओ, मुझे नहीं मिला इनवार फुल फॉर्म, पर मुझे जो यहाँ पर मिला वो ये मिला कि इन द इनवार मिसाइल टू थिंग्स वुड बी इम्प्रूव्ड। इन द इनवार मिसाइल टू थिंग वुड बी इम्प्रूव्ड, नंबर वन द रेंज वुड बी इम्प्रूव्ड, एंड नंबर टू द डेप्थ ऑफ पेनिट्रेशन और DOP विल बी इम्प्रूव्ड। कितने हद तक वो मार कर सकता है, रेंज और उसकी जो पेनिट्रेशन ताकत है, दीज टू थिंग्स वुड बी इम्प्रूव्ड इन द इनवार मिसाइल सिस्टम। एंड इनमें से अगर बात करें, द DOP वुड बी इंक्रीज्ड टू 800-850 मिलीमीटर, इतने डेंसिटी तक ये मार सकता है, एंड जो रेंज होगी इसकी इट वुड बी इंक्रीज टू 8 किलोमीटर। तो स्क्रीन पे आप देख सकते हैं गाइज, इन टर्म्स ऑफ द इनवार, अगर हम इनवार की बात करें तो यहाँ पर दो चीज़ें हैं। पहली चीज़ कि इसकी जो रेंज है उसको बढ़ाया जाएगा, एंड सेकंड जो इसका डेप्थ ऑफ पेनिट्रेशन है उसको भी यहाँ पर बनाया जाएगा। तो दो सवाल यहाँ पर हैं कि व्हाट इज़ द DOP ऑफ दिस पर्टिकुलर मिसाइल, नाउ इट इज़ 800-850 मिलीमीटर्स, एंड नंबर टू व्हाट वुड बी द रेंज, द रेंज वुड बी 8 किलोमीटर्स, जो कि यहाँ पर दो चीज़ें हैं। तो यहाँ पर सवाल क्या बनेगा, सवाल पहला बनेगा कि विच टैंक वुड बी अपग्रेडेड, आंसर वुड बी T90, नंबर वन। नंबर टू, विच मिसल सिस्टम इज इन T90, द आंसर इज INVAR, नंबर टू। नंबर थ्री, वॉट वुड बी द न्यू रेंज ऑफ इनवार, द आंसर वुड बी 8 किलोमीटर्स। वॉट वुड बी द न्यू DOP, इट वुड बी 800-850 मिलीमीटर्स। तो ये सवाल यहाँ पर बन सकते हैं, बिकॉज T90 इज इन न्यू, सवाल बन सकता है विच टैंक पार्टिसिपेटेड इन द टैंक बायथलन इन रशिया, द आंसर वुड बी T90. Apart from these current questions, the question could also come from the static details. तो ये रहा आपके सामने all the static details about T90 tank. This is the discussion. T90 tank equipped with a new missile system and add a new more powerful modular engine. Now Inwar missile would be enhanced with a range and a depth. Range would be 8 kilometers, depth would be 800-850 millimeters. अगर हम बात करें T90 की, basically it is a Russian tank constructed manufactured in Russia. It is in service since 1993. The manufacturer, इसका नाम बड़ा अजीब सा है, टंग ट्विस्टर, मैं इसका नाम नहीं लूँगा, किसी की ज़रूरत है, किसी के अंदर दम है तो उसका नाम लेके दिखाए, इसका नाम मैं नहीं ले रहा हूँ. Similarly, the speed of this particular tank is 60 km/h. मतलब मुझे अपना टंग ट्विस्टर नहीं खेलना यहाँ पर, तो स्पीड जो यहाँ पर है दैट इज 60 किलोमीटर पर आर, दैट इज़ द आंसर. तो ये चीज़ एक बार आप देख लेना. आई होप एवरीबॉडी हैज़ टेकन स्क्रीन शॉट ऑफ दिस पर्टिकुलर हेडलाइन. अब जो स्पेल कर पा रहा है इसको स्पेल कर दे, मुझसे स्पेल नहीं हो रहा, बट दिस इज द हेडलाइन गाइज. आई होप दिस हेडलाइन अप टिल दिस पर्टिकुलर पॉइंट ऑल द हेडलाइंस आर सुपर से भी ऊपर. नाउ लेट्स शो यू आर नेक्स्ट इमेज गाइज, लेट्स हैव द नेक्स्ट इमेज. एंड ये रहा आपके सामने द नेक्स्ट इमेज. एनी आइडिया अबाउट दिस इंडिविजुअल, इनका नाम क्या है, हु इज ही? तिरुमल बाबू काले, वेल दे वुड, क्वेश्चन नहीं आएगा DOP के बारे में, सिर्फ DOP का फुल फॉर्म याद कर लो, दैट इज डेप्थ ऑफ पेनिट्रेशन. अब आते हैं हम पेज नंबर 12 पे गाइस, बिकॉज दिस इंडिविजुअल इज रिलेटेड टू पेज नंबर 12. वी ऑल नो पेज नंबर 12 इज कॉल्ड एज अ ट्रंपी पेज. ट्रंप बहुत शांत बैठे हैं, नॉर्थ कोरिया ने हमला क्या बोल दिया, वो शांत हो गए. तो बेसिकली दिस इज द वर्ल्ड पेज, दैट इज द 12 पेज गाइस. ओके, सुमित कुमार ने ट्राई भी किया है, उरल वगॉन्स अवार्ड, क्या बात है भैया, ब्रावो फॉर ट्राइंग. ओके, सो वी आर ऑन पेज नंबर 12, इट इज द वर्ल्ड पेज गाइस. एंड इनका वापस स्क्रीन पे आ जाएं,
His name is not J.S. Keher. Come on. His name is Hassan Rouhani. मतलब भारतीय बना दिया आपने इनको. His name is Hassan Rouhani. He is the president of Iran. Now, दिखा दें आपको हेडलाइन. हेडलाइन है आपके सामने. Protecting nuclear deal is Iran's top priority. Iran had signed a nuclear deal 2-3 years back. उन्होंने एक डील साइन की थी 2-3 साल पहले किसके साथ? With US and the other countries, other permanent 5 countries with European Union. And उस डील को लेकर उन्होंने बयान दिया. बयान ये दिया है कि for them it is a top priority. उनकी ये एक top priority है. That is the nuclear deal. और वापस स्क्रीन पे आ जाएं गाइस. Now the big question would be, what is a nuclear deal? And सवाल बनेगा examination में about this issue, that is the Iran nuclear deal. Screen पे आपको दिखा दे the static Hindu shorts guys. और ये आपके सामने, मैंने जानबूझकर ईरान का static details आपको नहीं दिया है, because we have discussed Iran's details several times. आप सबको समझ में आ गया होगा, ईरान का capital है तेहरान, ईरान के जो president का नाम है हसन रूहानी, वहाँ की currency आपको पता होनी चाहिए. Now Iran President Hassan Rouhani has said that the Iran nuclear deal is a top priority according to him. अब आपको मैं दिखाऊंगा next image, जहां पर कि आप देख सकते हैं कि इस deal के आने से और deal के ना होने से क्या फायदा है और क्या नुकसान है. So let's show you the next image on the screen guys, जो कि आपको बताएगा कि without a deal what was the status of Iran and with a deal status क्या हुआ. If there would have been no Iran deal, then uranium stockpile, uranium content would have been in bulk in US, in Iran, जिससे कि वो use करते centrifuge को, centrifuge device for making nuclear weapons, and if they need to provide nuclear bomb, 2-3 महीनों में वो nuclear bomb provide कर, वो nuclear bomb बना सकते थे. Similarly, अगर हम बात करें deal हुई, तो वहाँ पर जो uranium stockpile है, वो कम हो गया, जो centrifuge है, वो आपके 19,000 से हो गया 6,104. And अब all 4 pathways to a bomb are blocked. अब न्यू अब ईरान बॉम्ब बना सकता नहीं है. So that is the first essence of the nuclear deal. कि अब because of the nuclear deal, now Iran cannot make a nuclear bomb as per the official statement. देखिए मैं फिर से बीट कर रहा हूँ, as per the official statement. कल को ईरान ने एक बॉम्ब बना दिया तो आप कहोगे सर आपने कहा था बना दिया. मैं कह रहा हूँ only as per the official statement ऐसा हुआ है guys. So this headline is on page number 12. इसका एक बार आप बिल्कुल यहाँ पर ख्याल रखिएगा. Okay, तो वापस स्क्रीन पे आ जाएं guys. Okay, अब इस deal की दो बड़ी बातें हैं. सुनिएगा ध्यान से, उसको दिखा नहीं पाएंगे क्योंकि इमेज बहुत बेकार सी है. This deal has 2 important factors. Number 1, after signing this particular deal, there is a 5-year ban on making conventional weapons. Conventional weapons बनाने पर भी इस deal में 5 साल का ban है. Number 1. Number 2, to make ballistic missiles, there is again a ban of 8 years. तो देखिए यहाँ पर दो चीज़ें important हैं, इसको मैं बता चुका already, फिर भी जो लोग नए हैं वो सुन लें कि there are 2 things. Number 1, there is a 5-year ban on making conventional weapons, let alone nuclear weapons. उनको conventional weapon हथियार बनाने की पाबंदी है 5 साल तक. Number 1. Number 2, 8-year ban on ballistic missiles. यहाँ पर ये दो चीज़ें हैं. यहाँ पर एक चीज़ को ध्यान दीजिएगा कि इन टर्म्स ऑफ द 8-year ban on ballistic missiles, अभी करीब एक हफ्ता पहले ईरान टेस्टेड अ बलिस्टिक मिसाइल, इसीलिए ये न्यूक्लियर डील फिर से यहाँ पर आ गया. निशी मिश्रा को ऊपर से जा रहा है, पानी पी के आ जाओ यार, ऊपर नहीं नीचे आ जाएगा, बिकॉज दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, बात समझना. एज पर द न्यूक्लियर डील 2 important things. Number 1, a 5-year ban on conventional weapons. Number 2, 8-year ban on ballistic missiles. एक हफ्ता पहले ballistic missiles पर एक test हुआ था और उस test ने ये बात को जाहिर कर दिया कि जो एक commitment है of Iran, वो commitment उसने यहाँ पर पूरी तरीके से पूरा नहीं किया है. तो यहाँ पर ये चीज़ भी important है. चलिए वापस स्क्रीन पर आ जाएंगे गाइस. ओके, लेट्स कम बैक टू द स्क्रीन. एंड बैन क्यों लगा है? बिकॉज दे वर मेकिंग इलीगल न्यूक्लियर वेपन, इसलिए यहाँ पर बैन आपका लगा. चलिए अब दिखा दें आपको नेक्स्ट इमेज गाइस. आई होप ये हेडलाइन आप सबको क्लियर हो गई होगी. नाउ लेट्स शो यू द नेक्स्ट हेडलाइन गाइस. येस, एनी आइडिया ये इमेज किस चीज़ को डिपेक्ट कर रही है? एनी आइडिया अबाउट वॉट इज दिस पर्टिकुलर इमेज डिपेक्टिंग? दैट इज माई क्वेश्चन. ये इमेज किस चीज़ को डिपेक्ट कर रही है गाइस? और तब तक आप सब लोग आ जाओ पेज नंबर 13 पर. एनी आइडिया वॉट दिस इमेज इज डिपेक्टिंग? दैट इज माई क्वेश्चन टू ऑल ऑफ यू. ओके, इट इज ऑन पेज नंबर 13 गाइस. ओके,
पावर स्क्रीन पे आ जाएंगे गाइस, लेट्स कम बैक टू द स्क्रीन. ओके ओके, नाउ दिस इमेज इज डिपिक्टिंग टू थिंग्स. नंबर वन, दिखा दे स्क्रीन पे आपको इमेज फिर से, दैट इमेज ऑन द स्क्रीन, द इमेज ऑफ एक्स. ओके, यू कैन सी हियर दैट इन अ बास्केट वी हैव रिटायरमेंट इक्विटीज फंड्स शेयर्स प्रॉपर्टी कैश. दिस इमेज इज डिपिक्टिंग, वापस स्क्रीन पे आ जाए, डिपिक्टिंग पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट. ओके, क्या कर रही है ये, क्या कर रही है भाई, इट इज डिपिक्टिंग अ पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट. सवाल बनेगा व्हाट इज अ पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट, तो उसका एक सिंपल सा आंसर मैं आपको दे रहा हूं. सिंपल सा आंसर उसका है, पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट इज इक्वल टू म्यूचुअल फंड्स. देखिए मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं गाइस, ये एग्जांपल है सिर्फ और सिर्फ आपका म्यूचुअल फंड ही पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट नहीं होता है. आई अगेन रिपीट सर, पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट यू कैन इक्वल टू इट एज म्यूचुअल फंड्स. अब म्यूचुअल फंड में क्या खासियत है, इन अ म्यूचुअल फंड यू कैन इन्वेस्ट इन डिफरेंट सेक्टर्स. यू कैन इन्वेस्ट इन शेयर्स, यू कैन इन्वेस्ट इन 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 बॉन्ड्स, यू कैन इन्वेस्ट इन डिबेंचर्स, यू कैन इन्वेस्ट इन इंश्योरेंस. तो आप डिफरेंट डिफरेंट जगह क्या करते हो, इन्वेस्टमेंट करते हो. इस इन्वेस्टमेंट को हम नाम देते हैं, दैट इज अ पोर्टफोलियो. क्या नाम दिया गाइस, क्या नाम दिया, पोर्टफोलियो. अब आपको याद कैसे करना है, फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं, एग्जाम लेते हैं यहाँ पर. फॉर एग्जाम्पल वी हैव अंकुश वर्मा. अंकुश वर्मा वॉन्ट्स टू बिकम अ मॉडल, ही वॉन्ट्स टू बिकम अ फैशन मॉडल. जब वो फैशन मॉडल बनेंगे तो उनका एक शूट होगा. इन दैट पर्टिकुलर शूट ही विल पोज इन डिफरेंट पोस्चर्स, कभी ऐसा कभी ऐसा कभी ऐसा, तो ऐसे पोजेस वो करेंगे. नाउ दैट पर्टिकुलर कलेक्शन ऑफ फोटोज बिकॉज दे आर डिफरेंट डिफरेंट पोजेस वुड बी कॉल्ड एज अ पोर्टफोलियो. सिमिलरली इन द वर्ल्ड ऑफ फाइनेंस, इन द वर्ल्ड ऑफ फाइनेंस जब आप डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स में इन्वेस्टमेंट करते हो तो उसका टोटल एक यहाँ पर एक सम है, उसे हम कहते हैं पोर्टफोलियो. देखिए कई लोग की यहाँ शादी की उम्र भी हो गई है, तो जब शादी में आप फोटोज भी भेजोगे अपने, लड़कियाँ भेजती हैं लड़के ही भेजते हैं, उसको भी हम कहते हैं पोर्टफोलियो. तो यहाँ पर इन फाइनेंशियल टर्म्स व्हेन यू इन्वेस्ट इन डिफरेंट सेक्टर्स, दैट टोटल इन्वेस्टमेंट इज कॉल्ड एज अ पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट. उसे हम यहां पर कहते हैं गाइज, दैट इज कॉल्ड एज अ पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट. दैट इज पॉइंट नंबर टू. पॉइंट नंबर थ्री, वी विल डिस्कस अ हेडलाइन, दिखा दें आपको स्क्रीन पर, एंड दैट हेडलाइन इज प्रिटी सिमिलर. FPI पुल आउट 7,344 crores इन इक्विटी इन ऑगस्ट. यहां पर मुझे नहीं जानना है कितना पुल आउट किया, मुझे नहीं जानना है कहां से किया, मुझे सिर्फ जानना है कि यार ये FPI क्या है. वापस एक बार स्क्रीन पे आ जाएं. सबसे पहले तो आप मुझे बताओ कि आप सबको क्लियर हो गया है, सबको ये क्लियर हो गया है कि बेसिकली व्हाट इज पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट. अगर क्लियर हो गया है तो भाई एक बार मुझे बताओ, पहले तो आप ये बताओ कि इज द पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट क्लियर. अगर क्लियर हो गया है तो मैं समझाता हूं फॉरन क्या है. व्हेन अ फॉरन इन्वेस्टर इन्वेस्ट इन इंडिया इन डिफरेंट सेक्टर्स, in accounts, in equities, in bonds, such an investment would be called as a foreign portfolio investment. Equity मतलब होता है share market. Simple answer, equity is equal to share market. So, जब एक फिरंगी भारत में निवेश करता है अलग अलग क्षेत्रों में, उस निवेश को guys हम कहते हैं that is called as a foreign portfolio investment या फिर एक FPI. तो इस बात को याद रखना कि when a foreign investor invest in different sectors, for example, it invest in equities, it invest in bonds, it invest in stock markets, ऐसा जब यहां पर होगा उसे हम कहेंगे guys that would be called as a foreign portfolio investment or foreign portfolio investor. यहां पर example दे रहा हूं मैं आपको, for example example ले रहा हूं हर्ष कुमार को. हर्ष भाई मान लो हर्ष कि तुम करोड़पति हो US के, okay, तुमने निवेश किया इंडिया में शेयर मार्केट में, कहाँ पर, फॉर एग्जांपल इंफोसिस में, उसकी हालत बुरी है फिर भी इन्वेस्ट किया आपने. सिमिलरली आपने इन्वेस्ट किया एक गवर्नमेंट बॉन्ड में, अगर कर सकते हो तो आपने इन्वेस्ट किया म्यूचुअल फंड में, क्योंकि आपने अलग अलग जगह इन्वेस्ट किया. इस पूरे निवेश को हम क्या कहेंगे, दैट वुड बी कॉल्ड एज अ फॉरन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट, दैट कुड बी कॉल्ड एज अ हॉट मनी. तो यकी यहाँ पर क्लियर है. चलिए अब वापस आते हैं स्क्रीन पर. आई होप दिस हेडलाइन इज नाउ क्रिस्टल क्लियर टू एवरीवन. अब आते हैं हम टू आर नेक्स्ट हेडलाइन गाइस, लेट्स शो यू द इमेज ऑफ आर नेक्स्ट हेडलाइन. जिनको दिक्कत है ये मेरी माँ कसम मैं आपसे कह रहा हूँ कि आज से BBM आपका होगा, तो बिल्कुल परेशान ना हो, वहाँ डिस्कस कर लेंगे डिटेल में इस पर्टिकुलर पार्ट को. सो नाउ लेट्स शो यू एक वर्ड तेलुगु में, वेल मुझे नहीं आता, आप मुझे बता दो मैं बिल्कुल बोल दूंगा. नाउ लेट्स शो यू द नेक्स्ट इमेज गाइस, एंड ये रहा आपके सामने द नेक्स्ट इमेज.
एनी आइडिया अबाउट दिस हेडलाइन गाइस? वेल, मैं आपको देता हूँ यहाँ पर सिंपल सा हिंट. दिस हेडलाइन इज फोकसिंग ऑन एन ऑयल फर्म. एक भारतीय ऑयल फर्म है जो कि जिसको अक्वायर किया है एक रशियन ऑयल कंपनी ने. ये उसी इमेज को डिपेक्ट करता है गाइस. सो एक बार आपको स्क्रीन पे दिखा दें. लेट्स शो यू ऑन द स्क्रीन द हेडलाइन दैट वी हैव इज SR Oil is now part of Rosneft led consortium. Now consortium means a group of companies. तो स्क्रीन पे आपको दिखा दें हेडलाइन गाइस, या आपके लिए सामने स्क्रीन पर SR Oil is now a part of Rosneft led consortium, जो कि यहाँ पर हमारी हेडलाइन है. ओके, यहाँ पर याद रखिएगा कि जो Rosneft है, this is a Russian company if I'm correct, and the SR Oil is an Indian company. तो यहां पर दो चीजें हैं गाइस. एसआर ऑयल विच इज एन इंडियन कंपनी हैज बीन बॉट बाय रॉसनेफ्ट. रॉसनेफ्ट इज अ रशियन कंपनी एंड द डील इज फॉर रुपीज 86,000 करोड़. जो डील यहां पर हुई है दैट इज फॉर रुपीज 86,000 करोड़, जो कि यहां पर आप स्क्रीन पर भी देख पा रहे हैं. अगेन प्रीटी इंपॉर्टेंट. वापस स्क्रीन पर आ जाए गाइस. Let's come back to the screen. So, याद रखिएगा, SR Oil has been acquired by Rosneft. SR Oil is an Indian company and Rosneft is a Russian company. अब आपको स्क्रीन पे दिखा दें the static details of Rosneft and also about SR Oil. SR Oil, which is will be a part of Russia's Rosneft-led consortium. Consortium means a group of companies. The deal is for 86,000 crores. Rosneft basically is an integrated oil company which is controlled by Russian government. It is situated in Moscow's Balchuk district. Iska jo headquarters wo kahan par hai? It is in the Balchuk district of Moscow. It was started in 1993 में इसका स्टार्ट हुआ. नंबर टू यहाँ पर है. नंबर थ्री की बात करें यहाँ पर, तो इसके जो हेडक्वार्टर्स हैं वो हैं इसके जो CEO है उनका नाम है इगोर सेचिन. अगर ये रहा आपका रॉसनेफ्ट के बारे में, सिमिलरली अगर हम बात करें इन टर्म्स ऑफ एसआर ऑयल, तो वहाँ पर जो यहाँ स्टेटमेंट है वो ये है आपके सामने कि एसआर ऑयल इज इंडियन बेस्ड कंपनी, हेडक्वार्टर्स आपके मुंबई में है. तो चेयरमैन इज रवि रुइया एंड इट ऑपरेट्स दी वाडिनार रिफाइनरी इन गुजरात, जो कि यहाँ पर अगैन इट इज प्रिटी डैम इंपॉर्टेंट इन टर्म्स ऑफ दिस पर्टिकुलर हेडलाइन. आई होप ये हेडलाइन क्लियर हो गया होगा. पवन कुमार क्या नाम है आपका? कंसोर्टियम मीन्स अ ग्रुप ऑफ कंपनीज. ओके, चलिए वापस आते हैं स्क्रीन पे. एंड नाउ लेट्स शो यू आर नेक्स्ट इमेज. एंड ये भी आपके सामने द नेक्स्ट इमेज गाइस. ओके, जो इसका आंसर देगा उसका मैं नाम सबसे पहले यहां पर लूंगा. व्हाट इज दिस पर्टिकुलर इमेज डिपिक्टिंग? दैट इज माय क्वेश्चन टू ऑल ऑफ यू गाइस. इस इमेज पे आप क्या देख रहे हो? ये मेरा यहां पर आपसे एक बहुत ही तुच्छ सा सवाल है. व्हाट इज द इमेज, व्हाट इज दिस पर्टिकुलर इमेज डिपिक्टिंग? और आप सब आ जाओ पेज नंबर 14 पे गाइस, बिकॉज इसको डिस्कस तो मैं करूँगा BBM शो में, जो कि होगा. अब मैंने भाई कसम भी खा ली है. सो बेसिकली ये हेडलाइन किसको डिपिक्ट कर रही है, इसका ही आंसर दे दो, इसको डिस्कस कर लेंगे हम आगे. क्या बात है. एंड यहाँ पर मैं देख सकता हूँ कि जो आंसर मुझे पहला मिला यहाँ पर, दैट इज बाय रोहन कुमार. सो बिग क्लैप टू रोहन कुमार फॉर द आंसर. उसके बाद सेकंड नंबर पर रहे आशी अनी, एंड देन ऑन थर्ड नंबर पर रहे आपके वन सेकेंड वॉज कई लोग आ गए भाई यहाँ पर. तो थर्ड नंबर पर रहे आपके वन सेकेंड इट वॉज एंड थर्ड नंबर इट वॉज चवन राहुल. चलिए, तो ये रही हमारी हेडलाइन गाइस. ये पेज नंबर 14 पर है. दिस इज द हेडलाइन. मैं चाहूँगा आप सबसे पहले पढ़ लें. एंड ये रही आपके सामने, इट इज जिप पास टोल बैरियर्स. दिस इज कंसर्निंग फास्टैग. डिस्कस करेंगे इसको फ्राइडे को और कंफर्म डिस्कस करेंगे. इट्स अ कमिटमेंट फ्रॉम माय, ऑफकोर्स करेंगे, बिल्कुल करेंगे गाइस. सो ये हेडलाइन है, दैट इज द फास्ट टैग. एंड इसको डिस्कस कर लेंगे हम डिस्कस ऑलरेडी किया हुआ है इसको, पर फिर भी डिस्कस कर लेंगे इसको हम डिटेल में इन द फ्राइडे शो. चलिए अब आगे बढ़ते हैं. लेट्स कम बैक टू आर स्क्रीन गाइस एंड लेट्स शो यू आर नेक्स्ट इमेज. एंड ये रही आपके सामने आर नेक्स्ट इमेज गाइस. दिस इज द इमेज. नाउ दिस इमेज इज रिलेटेड टू पेज नंबर 18. तो आप सब चाहेंगे पेज नंबर 18 पर आप सब यहाँ पर आ जाएं. ओके, एंड हिज नेम इज जेरी लुइस. वेल हिज नेम वॉज जेरी लुइस
and he has passed away. He was regarded as the high prince of the lowbrow comedy and he has died at the age of 91. तो इस बात को याद रखिएगा. Jerry Lewis, who was a famous comedian, actor and director, has passed away and he delivered several hits with Dean Martin in terms of comedies. इनका देहांत हो गया है at the age of 91. इस चीज़ को एक बार आप देख लीजिए. Again, pretty pretty damn important. तो याद रखिएगा, Jerry Lewis has passed away. He passed away at the age of 91. He was a famous comedian, actor and director and he has passed away. His name is Jerry Lewis, जो कि यहाँ पर हमारी second last headline है. इनके बारे में थोड़ा डिटेल में आप बिल्कुल यहाँ पर पढ़ लेना कि इनके फेमस प्लेस कौन कौन से थे. पर याद रखना कि ही बेसिकली वॉज अ कॉमेडियन एंड ही हैज़ पास्ड अवे एट द एज ऑफ 91. चलिए अब आते हैं वापस गाइस एंड नाउ लेट शो यू आर सेकेंड लास्ट हेडलाइन. एंड ये रही आपके सामने द इमेज एंड दिस इज द इमेज. एनी आइडिया ये कौन है? ये भारत के एक बहुत ही फेमस हो चुके हैं भारत के अंदर. एनी आइडिया इनका नाम क्या है? व्हाट इज हिज नेम? दैट इज माय क्वेश्चन टू ऑल ऑफ यू गाइस. एनी आइडिया व्हाट इज हिज नेम गाइस? वेल हिज नेम इज कल्पित वीरवल एंड he has become the first ever student to score a perfect 100% in the IIT JEE and he has entered in the Limca book of world records because of his achievement in the IIT JEE. His name guys is Kalpit Virwal and he has been included in the Limca book of world records for his feat of scoring a perfect 100 in terms of the event. ये ऐसे बच्चों में से हैं जिनको लेकर वापस स्क्रीन पर आ जिनको लेकर हमें घर पे ताने पड़ते हैं कि कुछ इनकी तरह बनो. सो ही इज़ वन ऑफ दोज काइंड एंड अच्छी बात है कि ही हैज़ स्कोर 100%. इतना स्कोर करना तो एज इन व्हेन आई रेड दिस पर्टिकुलर हेडलाइन मेरा बीबी बढ़ गया बिकॉज 100% स्कोर करना एट जेट पुलिस इज एन इम्पॉसिबल टास्क. नंबर वन. नंबर टू, इतना कौन पढ़ता है यार? इतना ये पढ़ते हैं एंड ही हैज़ स्कोर 100% इन आई टी जेट जेई. इनका बिल्कुल बनता रिकॉर्ड यार. इनका रिकॉर्ड है दैट इज़ आंखों में आंसू आ गए मेरे हेडलाइन पढ़ के. सो ये हमारी हेडलाइन है. कल्पित वीरवल हैज़ वन दी हैज़ इंक्लूडेड इन द जिमका बुक ऑफ रिकॉर्ड्स फॉर हिज फीट ऑफ IIT JEE ट्रिपल ई. चलिए अब दिखाते हैं हम आपको एक और हेडलाइन. अगर इस पे आपको आंसू नहीं आए तो अब सेकेंड वाली में पक्का आपको आंसू आ जाएंगे. तो दिखा दें आपको स्क्रीन पे हेडलाइन गाइस. वो इंडियन ओरिजिन टीवी स्टार क्राउंड एज अ चाइल्ड जीनियस. ये स्क्रीन पे आपके आ रही हैं गाइस. इतने आंसू आ गए कि लोग 1800 के ऊपर पहुंच गए. क्या बात है. बट ये हमारी यहाँ पर हेडलाइन है और ये रही आपके सामने. इंडियन ओरिजिन टीवी स्टार हैज़ वन द चाइल्ड जीनियस अवार्ड जो कि स्क्रीन पर भी आप देख सकते हैं. ओके, हिज नेम इज़ राहुल दोषी जो कि स्क्रीन पर आपके सामने है एंड ही इज़ अ 12 ईयर ओल्ड इंडियन ओरिजिन चाइल्ड एंड ही हैज़ वन द यूके चाइल्ड जीनियस एंड he has defeated Ron, if I'm correct. इन्होंने किसी को हराया है. पर याद रखिएगा he has won the Child Genius TV show and he has that is a UK quiz show and he is merely 12 years old. This particular TV show takes place on Channel 4 and he has defeated a 9-year-old opponent Ronan and by 10-4 in the final and he is the winner of the Child Genius as well. जो कि स्क्रीन पर भी आप देख सकते हैं. दैट इज अगेन प्रिटी प्रिटी डैम इम्पोर्टेंट. का नाम है हिज नेम गाइज इज राहुल दोषी. दैट इज हिज नेम एंड इसको याद रखिएगा. दो नाम तो मुझे हमेशा याद रहेंगे, कपिल वीरवन एंड राहुल दोषी. इन जब भी कभी किसी अगर कुछ भी हुआ तो इनका मैं दूंगा ताने कि इनकी तरह पढ़ो इनकी तरह पढ़ो. हिज नेम राहुल दोषी एंड ही हैज़ वन द चाइल्ड क्विज शो गाइज. वापस स्क्रीन पर आ जाएँ. सो विद दिस दीज आर द हेडलाइंस गाइज. अब आपको स्क्रीन पर दिखा दें दी हेडलाइंस और ये रही आपके सामने द हेडलाइंस गाइज एंड दीज आर द हेडलाइंस एंड देन हम आगे बढ़ेंगे टू आर नेक्स्ट पार्ट. मतलब लोगों की मैंने दुखती रख पे हाथ डाल दिया तो लोग भर भर के आ गए. क्या बात है. लेट शो यू द हेडलाइंस गाइज एंड दीज आर द हेडलाइंस. लखनऊ मेट्रो गेट्स सेफ्टी क्लियरेंस. सेकेंड हेडलाइन, स्टोन लेट फॉर वर्ल्ड क्लास क्रिकेट स्टेडियम इन त्रिपुरा. बेंगलुरु स्कूल्स इशू एडवर्सरीज ऑन ब्लू वेल. देन घंटासला टू गेट 70 feet बुद्धा स्टैचू. T90 बैटल टैंक्स टू गेट एन अपग्रेड. ये हमारी 5 हेडलाइंस हैं. वापस आ जाए नेक्स्ट पेज पर. ओके, प्रोटेक्टिंग न्यूक्लियर डील इज ईरान टॉप प्रायोरिटी.
FPIs pulled out 7344 crore in equity in August. SR Oil is now part of Rosneft-led consortium. Zip passed all barriers. And then the 10th headline, guys, jo ki hamare screen par hai. Jerry Lewis, high prince of lowbrow comedy, dies at 91. Aage badhte hain, last two headlines par. Udaipur boy in Limca Book of World Records, Indian TV origin TV star crowned child genius. Ye hamari yahan par 12 headlines hain. Wapas screen pe aa jaye. And now let's show you our last image, the motivational image of the day. And ye rahi aapke samne the motivational image of the day, guys. What screws us up most in life is the picture in our head of how it's supposed to be. Hum sab sochte hain कि हम कुछ ऐसा करेंगे, कुछ वैसा करेंगे, कुछ बड़ा करेंगे, कुछ अनोखा करेंगे. जब वो नहीं होता है तो हम अपने दिमाग का दही कर देते हैं. वी आर द मोस्ट डिप्रेसिंग, वी आर द मोस्ट नेगेटिव. सो इट्स अ रिक्वेस्ट फ्रॉम माय साइड, ट्राई टिल द बेस्ट ऑफ योर एबिलिटी, बट इफ इट डजंट हैपन, एटलीस्ट बी सैटिस्फाइड दैट यू ट्राइड. तो कोशिश कीजिए, भरसक कोशिश कीजिए, पर अगर वो ना हो अपने दिमाग को खराब मत कीजिए. बिकॉज इन द एंड वी ऑल हैव टू डाई, इन द एंड वी ऑल हैव टू हैव द सेम फीट ऑफ लैंड, वी ऑल हैव टू बर्न ऑन द फायर. तो सिंपल सी बात है, कोशिश करो, काम करो, रिग्रेट मत करो और अपने दिमाग को खराब मत करो. दैट इज माई इंटेंशन टू ऑल ऑफ यू. विद दिस, दिस इज कुश पांडे साइनिंग आउट फ्रॉम द शो. थैंक यू सो मच फॉर ऑल द लव गाइज, एंड आई होप वील मीट यू अगैन टूमोरो, सेम प्लेस सेम टाइम. थैंक यू सो मच. यू कैन कमेंट, यू कैन कॉम्प्लीमेंट, यू क्रिटिसाइज इन द कमेंट सेक्शन और ऑल्सो ऑन माई ईमेल आई डी, दैट इज kush.pandey@adda247.com. थैंक यू सो मच गाइज, पीस आउट.